हेलो फ्रेंड्स। आज हम जो सेटिंग सीखने वाले हैं Vivo T4X मोबाइल में, वो सेटिंग है साउंड के ऊपर। हमारे मोबाइल के जो साउंड होता है, आवाज़, उसके ऊपर है। अगर आप गेमर हो तो गेमर को किस साउंड पे रखना चाहिए। अगर आपको म्यूजिक सुनना काफ़ी अच्छा लगता है, पसंद है, तो आपको किस सेटिंग पे रखना चाहिए। अगर आप एक मूवी देखने वाले व्यक्ति हैं, अगर आपको मूवी देखना काफ़ी बेहतर लगता है, अच्छा लगता है, तो आपको किस सेटिंग पे रखना चाहिए। और आप नॉर्मली रखना चाहते हैं तो आपको कहाँ पे रखेंगे, जिसमें जैसे हम गेमर हैं, हम चाहते हैं कि चाहे बीजीएमआई खेले या फ्री फायर खेले या अन्य कोई सा भी गेम खेले, तो हमें पुश स्टॉप जो आता है, आवाज अंदर का बंदे का, ऑडियंस का, मतलब एनिमी का पुश स्टॉप हम किस तरीके से सुन सकते हैं। तो उसका भी मतलब गेमिंग पे हम रख के सुन सकते हैं। मूवी देखते हैं तो मूवी में काफी बेहतर आना चाहिए, जैसे बैकग्राउंड का म्यूजिक का आवाज, या मतलब जो एक्टर जो बोलते हैं वो भी डायलॉग अच्छा खासा हमें सुनने को मिले, एकदम बराबर। क्या होता है, कभी कभी सेटिंग आवाज अच्छा नहीं होता है तो आगे पीछे आता है, ठीक है, म्यूजिक बाद में, बैकग्राउंड का आवाज बाद में, डायलॉग पहले, कुछ इस प्रकार से हो जाता है। तो किस तरीके का हम सेटिंग रखेंगे कि ताकि ये सब हमें एकदम अच्छा बराबर क्लियर हमें समझ में आए कि हमें किस तरीके का हमारे मोबाइल में साउंड होना चाहिए, हमें किस प्रकार का आवाज मिलना चाहिए। तो आप अपने पसंद के हिसाब से सेटिंग कर सकते हैं कि आप एक गेमर है, या मूवी देखने वाले हैं, या म्यूजिक सुनने वाले हैं, या नॉर्मल रखना चाहते हैं। तो नॉर्मल में तो नॉर्मल ही रहेगा, उसमें कुछ खास फर्क नहीं पड़ता, नहीं कि आपको क्या चीज सुनना पसंद है वो आप देख सकते हो। ठीक है, तो हम चलते हैं सीधा सेटिंग की तरफ कि किस प्रकार से हम अपना सेटिंग करेंगे Vivo T4X मोबाइल में, मतलब साउंड का सेटिंग किस प्रकार से हम करेंगे अपने मन पसंद के हिसाब से। तो हमें करना क्या है कि हमें आना है मोबाइल के सेटिंग वाले ऑप्शन में। तो मैं स्क्रीन पर आपको दिखा रहा हूँ। तो अब देखिए, स्क्रीन पर आपको आ जाना है मोबाइल के सेटिंग वाले फाइल में। सेटिंग वाले फाइल में आएंगे तो यहाँ पे एक आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, साउंड एंड वेयर रे टोन। वेयर टोन का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, जो कि स्पीकर जैसा सेटिंग देखने को मिलता है, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो उसके बाद इस प्रकार का पेज आपको देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे हम, तो सबसे नीचे आपको देखने को मिल जाएगा, सबसे नीचे साउंड, और उसके बाद बुलेट एंड इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा सबसे नीचे। तो उस पर आपको क्लिक करना है। तो सबसे नीचे ही वाला क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको देखने को मिल जाएगा सुपर साउंड, जो कि तीसरे नंबर पे है, यानी बीचा बीच में है, ठीक है। जो तीसरे नंबर पे है, नीचे से एक ऊपर छुट के, तो तीसरे नंबर पे सुपर। मतलब मैं इसलिए ऐसे बता रहा हूँ, कुछ लोग सोच लेंगे कि मतलब अजीबोगरीब क्यों बता रहा है। तो देखो दोस्तों, मैं इसलिए ऐसे बता रहा हूँ कि कुछ लोगों को पल्ले नहीं पड़ता है कि मतलब सेटिंग कहाँ पे है। कुछ लोगों को मतलब ऐसे नहीं समझ में आता है, तो इसकी वजह से मैं बता रहा हूँ कि तीसरे नंबर पे है, सुपर साउंड लिखा हुआ है। तो कुछ लोगों को पढ़ने नहीं आता है, तो इस हिसाब से मतलब इस प्रकार से समझ जाता है कि वो कहाँ पे है। अगर ऐसा बात है तो मैं आपको तीर का निशान लगा के बता दूंगा। सारे जगहों पे तीर का निशान आपको देखने को मिल जाएगा। बस उसी तरीके से आपको क्लिक करते हुए जाना है और आप अपने Vivo T4X मोबाइल में साउंड का सेटिंग काफ़ी बेहतर से कर सकते हैं। तो हमें सुपर साउंड पे क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो देखिए, मैं म्यूजिक सुनना काफ़ी पसंद करता हूँ, तो मैं म्यूजिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करके रखा हूँ। तो ऊपर जो है सबसे टॉप पे ये वाला मैं निशान लगा रहा हूँ, आपको समझिए। तो वहाँ पे जो आपको देखने को मिल जाएगा, सबसे ऊपर जो आपको देखने समर आपको सबसे ऊपर देखने को मिल रहा है, तो उस पर आपको ये नॉर्मल हो गया, जो कि हर मोबाइल में रहता है। उसके बाद नीचे है मूवीज। तो मूवीज वाले ऑप्शन पर आपको रखेंगे, तो जो मूवी आप देखेंगे तो म्यूजिक और बैकग्राउंड का आवाज, और उसके बाद एक्टर का आवाज, दोनों आपको एक बराबर क्लियर समझ में आएगा कि क्या बोल रहा है, क्या डायलॉग मार रहा है, क्या डायलॉग के हिसाब से म्यूजिक बज रहा है, वो सारा चीज आपको एकदम क्लियर आपके ईयरफोन में या बाहर आप सुनेंगे तो सब कुछ एकदम बढ़िया आपको देखने को, मतलब सुनने को मिल जाएगा। ये एक मूवी वाले को लिए बहुत बढ़िया है। अब तीसरे नंबर पर आते हैं हम। तो तीसरे नंबर पे है गेम्स। ये गेमर के लिए है, गेम्स। अब इसमें क्या है कि जब हम सेटिंग इसे क्लिक करके रखेंगे, मैं गेम भी खेलता हूँ, तो ज़्यादा करके म्यूजिक सुनना और गेम कम खेलता हूँ, तो इसके वजह मैं म्यूजिक पे रखता हूँ।
तो अब गेमर है तो गेम खेलता है, तो अब उसे चाहिए क्या कि हमें गेमिंग पे सेटिंग रखे। उससे क्या होगा कि जब हमें कोई बंदा हमारे आसपास होगा तो हमें पुश तो पा जाएगा कि हमारे मतलब हमारे आसपास बंदे हैं, तो आपको पुश स्टॉप आने शुरू हो जाएगा। या जैसे कुछ लोग लैंडमाइन लगाते हैं तो हमें पता चल जाएगा। कोई कुछ लोग ग्रेनेड फेंकने वाले थे, एनिमी जो ग्रेनेड कुक करके जो फेंकते हैं, तो कुक का जो आवाज होता है टिक टिक टिक, वो भी आपको सुनाई देगा। मतलब इसका ये फायदा है। कौन गोली किधर से चला रहा है वो भी आपको पल्ले पड़ेगा कि हमें गोली का आवाज किधर से आ रहा है। ये सेटिंग काफी अच्छा है, ठीक है। इस सेटिंग को हल्के में मत लो। अगर वीवो T4X मोबाइल में अगर ये सेटिंग दिया है तो इसमें कुछ न कुछ खासियत तो जरूर होगा, इसीलिए दिया है, तो समझो। तो मैं रखता हूँ म्यूजिक पे, मैं म्यूजिक सुनना ज्यादा पसंद करता हूँ, तो इसलिए मैं म्यूजिक पे रखता हूँ। तो बाकी आप लोग को सारा सेटिंग समझ में आ गया होगा किस प्रकार से आप वीवो T4X मोबाइल में साउंड का सेटिंग आप किस प्रकार से रखेंगे, तो कि आपके लिए काफी बेहतर है, काफी अच्छा भी है। तो बाकी आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ कि सेटिंग आपको कैसा लगा। आपने इससे पहले ये सेटिंग कभी किए थे या नहीं किए थे, हमें कमेंट करके जरूर बताना। ये सेटिंग आपके लिए ही फायदेमंद है कि बहुत से ऐसे लोग हैं जो कुछ सेटिंग करना ही नहीं चाहते, वो जैसा खरीद के लाते हैं उसी प्रकार से वो चलाना ही शुरू कर देते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है भाई, आपको सेटिंग करना चाहिए। आपको सेटिंग मोबाइल में हर प्रकार का रखना चाहिए, क्योंकि किस सेटिंग किस मोबाइल को किस चीज में खराबी करता है पता नहीं। जैसे कि कुछ लोगों को ये बात समझ में नहीं आई होगी, मैं आपको डिटेल में समझाता हूँ। जैसे कि मैंने साउंड में कुछ किया नहीं, जैसा खरीद के लाया उसी प्रकार से वो है। चलो ठीक है, हमने चलाना शुरू कर दिया। अब हमें आवाज कुछ आगे पीछे देखने को मिल रहा है, कुछ लोगों को फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन इससे क्या होता है कि अब जैसे कि ये मेरा मैक है, ये स्पीकर, अब स्पीकर पे जरूरत पड़ता है, जो आगे पीछे होता है ना, तो स्पीकर का जो पर्दा होता है वो चरचराने लगता है, ठीक है। तो ये स्पीकर फटने का भी डर होता है। अगर एक बराबर का आवाज अगर नहीं निकलेगा तो आप लोग खुद ही सोचिए कि एक जैसा है। अब छोड़ो, उतना नहीं बताऊंगा, मैं डिटेल में एकदम अच्छे से बता रहा हूँ। कोई एक इंसान किसी सामने बैठ के बतियाए, बात करे, वो आसानी पड़ेगा, या उसके साथ में 10 लोग एक साथ बोलेंगे तो वो सुनने में उसको आसानी पड़ेगा। आप लोग खुद ही कमेंट करके बताओ। अगर कोई एक इंसान सामने बैठ के बात करेगा वो क्लियर और अच्छा समझ में आएगा, और उसी के साथ में अगर 10 लोग एक साथ बोलेंगे तो फिर पल्ले कुछ नहीं पड़ेगा। ये क्या कह रहा है, वो क्या कह रहा है, वो क्या कह रहा है, उसका कहने का मतलब क्या है, ये सारे चीज हमारे कानों पे आकर टकराएगा, हमें कुछ भी पल्ले नहीं पड़ेगा। तो ये है सेटिंग जो कि हर इंसान को अपने मोबाइल में, मोबाइल के हर सेटिंग को समझना बहुत जरूरी है। और सेटिंग करके रखो। आपके देखो कुछ ऐसी भी सेटिंग होती है जो हम ध्यान नहीं देते, लेकिन हमारे रैम पर, मोबाइल के रैम पर फर्क पड़ता है, हमारे मोबाइल की मेमोरी पे फर्क पड़ता है, हमारे मोबाइल के कैमरा पे फर्क पड़ता है, हमारे मोबाइल की बैटरी पे फर्क पड़ता है। बहुत से ऐसा सेटिंग है जिसे हम नहीं करते, तो हमारे मोबाइल के डिस्प्ले पे फर्क पड़ता है, जो कि डिस्प्ले चिपकना शुरू हो जाता है, मोबाइल गर्म होना शुरू हो जाता है। बहुत से ऐसा प्रॉब्लम है जो कि मोबाइल को 4 साल 5 साल चलना चाहिए, वो मोबाइल 1.5 2 साल में ही दम तोड़ देता है। तो बहुत ऐसा सेटिंग है जो हम सभी को अपने मोबाइल में करना चाहिए। बहुत से लोग नहीं करते हैं, तो नहीं करते हैं तो वीडियो आप सर्च मारो, हर सेटिंग सीखो, बहुत जरूरी है मोबाइल का हर सेटिंग के लिए। मोबाइल अगर इतना महंगा लोग 10,000 20,000 34,000 50,000 का मोबाइल खरीदते हैं, सेटिंग ही नहीं रखोगे, मोबाइल 1.5 2 साल में ही मोबाइल का दम टूट जाएगा, मोबाइल दम तोड़ देगा, तो क्या फायदा इतना पैसा लगा के मोबाइल खरीदने का। समझ में आ रहा है मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। तो सेटिंग करो, मोबाइल का सेटिंग बहुत ज़रूरी है बंदों के लिए, ऑडियंस के लिए। तो मोबाइल जब खरीद रहे इतना पैसा लगा रहे हो तो मोबाइल में हर चीज़ का सेटिंग करके रखो। काफ़ी फायदेमंद सेटिंग है, कोई भी सेटिंग मोबाइल के लिए ख़राब नहीं होता है। तो बाकी आप लोग को आई होप कि अच्छे से समझ में आया होगा। तो मुझे कमेंट करके बताओ कि हमारी बातें आपको कैसी लगी, और मुझसे अगर कुछ छूट गया हो या मुझसे बोलने में कोई गलती हो गई हो तो उसके लिए मैं क्षमा मांगता हूँ, माफ़ी मांगता हूँ, और सॉरी। तो वीडियो को लाइक करो, चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और बेल घंटी का ऑप्शन दबा के नोटिफिकेशन ऑन करके रख लो।
कि हमारे चैनल पर जो भी नई वीडियो आएगी तो आप तक उसकी नोटिफिकेशन पहले पहुंचे और पहले आप अपने मोबाइल का सेटिंग सीख सकते हो। तो चलो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, नई सीख के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।